ये हमारा 11 नंबर का क्वेश्चन है डाइस का। तो इसमें देखेंगे, इस क्वेश्चन में आपका थोड़ा सा डिफरेंस दिया है, तो इस डिफरेंस को समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद सबसे पहले जैसे हमने आपको पिछले प्रश्न में बताया है कि मानक पासा और सिंपल पासा चेक करेंगे। अगर दोनों डाइस मानक पासा होगा तो उसको करने की कोई जरूरत नहीं है, जिसके विपरीत पूछेगा उसमें उतने अंक जोड़ करके 7 लाना होता है। तो जो अंक जोड़ के लाएंगे वही अंक उसके विपरीत हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी चेक करेंगे वैसे ही। उसके बाद इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपका डिफरेंस है, क्योंकि वो फंसाने की कोशिश किया है। ठीक, और ये आपका उत्तर प्रदेश पुलिस 2010 में पूछा गया प्रश्न है। तो हो सकता है कि आपके जो यूपीपी का दो री एग्जाम है 6 महीने बाद, उसमें आपको इस तरह का प्रश्न देखने को मिले, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश पुलिस में ही पूछा गया प्रश्न है। तो इस प्रश्न में आपका 2 डाइस है, तो इसमें भी यही कहा है कि नीचे दिए गए पासे की स्थिति को, ठीक, तो इसमें देखिए, इसमें किसी भी तरह से कोई अंक नहीं दिया है। वो पूछा नहीं है कि इस अंक के आपको विपरीत बताना है। ठीक है, तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली रूप से ये क्या करना चाह रहा है उसको समझने की कोशिश कीजिए। कह रहा है कि नीचे दर्शाए गए पासे की स्थिति में बाईं ओर स्थित पासे की निचली सतह पर कौन सा अंक अंकित है। ठीक है, यानी बाईं ओर। तो जब भी आप प्रश्न करेंगे बैठ के सीबीटी टेस्ट में या किसी भी तरह का ओएमआर सीट पर, तो आपका डायरेक्शन जो होगा इस तरह से डायरेक्शन होगा। ये आपका डायरेक्शन है, यानी आपको पता चल गया कि इसमें कौन सा बायां है, तो ये बायां है। सबसे पहले तो ये आपको पता चल गया कि ये आपका बायां है। ठीक है, अब वो कि इनमें से किस डाइस को लेकर बात कर रहा है, इस डाइस को लेकर बात कर रहा है। ठीक है, तो इस डाइस को बोल रहा है सतह पर, यानी निचली सतह पर कौन सा अंक अंकित है। तो मतलब निचली सतह, यानी किसके विपरीत पूछ रहा है, इनडायरेक्टली रूप से 1 के अपोजिट पूछ रहा है। यानी उसकी कहने का मतलब है कि 1 के विपरीत अंक होगा। ठीक है, ये इनडायरेक्टली रूप से यही पूछ रहा है। हमने पहले ये पता लगाया कि इन दोनों में बायां वाला डाइस कौन सा है, तो ये है। उसके बाद हमने ये पता लगाया कि किसकी विपरीत पूछ रहा है, तो 1 के विपरीत पूछ रहा है, यानी निचली सतह पर। तो इसके निचली सतह पर यानी 1 के विपरीत पूछ रहा है। अब दूसरी चीज जो हम आपको पिछले वीडियो में बताए, पिछले क्वेश्चन में, कि सबसे पहले हमें ये कोशिश करेंगे कि इसको हमें करने की जरूरत ना पड़े, जिससे कि हमारे टाइम बच जाए। तो सबसे पहले चेक करेंगे इन डाइस को कि क्या ये दोनों डाइस सिंपल है या मानक है। तो ये देखिए सिंपल, यानी इसको जोड़ेंगे तो 3 आएगा, इसको जोड़ेंगे तो 6 आएगा, और इसको जोड़ेंगे यानी 2 और 5 को जोड़ेंगे तो 7 आएगा। ये हमारा क्या है, गलत है, ये मानक डाइस नहीं है, ये एक सिंपल डाइस है, ये पता चल गया। दूसरी चीज देखेंगे तो इसमें भी 7 आ जाएगा, जब 3 और 4 को जोड़ेंगे तो 7 आ जाएगी, यानी ये भी साधारण डाइस है। तो ये दोनों साधारण डाइस है, मानक डाइस नहीं है। तो इसका करने का प्रोसेस वही है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, कॉमन चेक करेंगे। सबसे पहले कॉमन चेक करेंगे। ठीक है, ये हमको अब इसी प्रोसेस के थ्रू इसको करना होगा। ठीक है, क्योंकि ये दोनों के दोनों साधारण डाइस है, या इसमें से कोई भी एक सिंपल डाइस है यानी साधारण डाइस है, तो भी हम मानक से ही, तो भी हम इसको कॉमन चेक करके ही करेंगे, और जब तक कि दोनों डाइस मानक डाइस ना हो। ठीक है, तो दोनों, ये तो दोनों सिंपल डाइस है। ठीक, तो इसमें हम क्या करेंगे, कॉमन से चेक करेंगे। ठीक है, सिंपल डाइस में ये होता है कि आप प्रैक्टिकली रूप से इसको फिट नहीं कर पाएंगे, यानी प्रैक्टिकली रूप से अगर आपके पास डाइस है तो उसको, इस नंबर को देख नहीं सकते हैं आप। ये नंबर आगे पीछे हो सकता है, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसमें देखिए 2 है, 1 है, 5 है। तो देखिए आपका जो है इसमें 1 दिखेगा, 4 दिखेगा, 5 दिखेगा, यानी 2 दिखेगा आपको, लेकिन 1 नहीं आ पाएगा। क्यों? क्योंकि 5 के अपोजिट आपका 2 इधर है। ठीक है, तो ये प्रैक्टिकली रूप से वैलिड नहीं है, तो ये इसीलिए इसको बोलते हैं ये साधारण डाइस। ठीक है, उसी तरह से इसमें भी ये 2 है, 3 है और 4 है। तो अगर इसको लाने की कोशिश करेंगे आप, जैसे 2 है, 3 है, 4 है, तो देखिए 4 नहीं आ पाएगा। ये आपका आ गया, ये 3 आ गया, 1 आ गया और 2 आ गया। ठीक है, लेकिन 4 नहीं आएगा, 4 इसके अपोजिट होगा, इधर होगा, देखिए इधर होगा। तो ये क्या है, ये प्रैक्टिकली रूप से वैलिड नहीं है, यानी आप लाख कोशिश करेंगे तो ये आपके सामने जो नंबर दिया है वो सामने आपको नहीं दिखेगा। ठीक है, तो इसीलिए हम कहते हैं ये साधारण डाइस है, और मानक डाइस में जो है आपको प्रैक्टिकली रूप से वैलिड है, वो दिख जाएगा। तो ये आपको पता चल गया। ठीक है, तो अब इसको करना कुछ नहीं है, बस ये दोनों साधारण डाइस है, तो इसका कॉमन चेक कीजिए। इसमें 1 है, इसमें 1 नहीं है, इसमें 2 है, तो इसमें 2 है, इसमें 5 है, इसमें 5 नहीं है, यानी 2 इसमें भी है, 2 इसमें भी है। तो हमने आपको क्या कहा कि हमेशा एक ही डायरेक्शन में दोनों को घुमाइएगा, या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो चलिए क्लॉकवाइज घुमाते हैं। तो 2 है, तो ये फिर ऐसे, फिर ऐसे। ठीक है, फिर यहाँ 2 है, तो ये ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। ठीक, तो 2 दोनों में कॉमन है, तो पहले कौन सा नंबर लेंगे, 2 लेंगे। उसके बाद 2 के बाद ऐसे जाएंगे 5, फिर ऐसे 1। ठीक है, फिर इसमें भी 2 है, कॉमन है क्योंकि, तो 2 लेंगे, तो 2 के नीचे 2, और फिर 2 के बाद क्लॉकवाइज आएंगे तो 3। ठीक है, और फिर जब इसको भी क्लॉकवाइज लेंगे तो इसको भी क्लॉकवाइज लेंगे, जब इसको एंटी क्लॉकवाइज लेंगे तो इसको भी एंटी क्लॉकवाइज लेंगे। ठीक है, उससे आपके क्या होगा, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। तो अब क्या पूछा था एक्चुअल में, इनडायरेक्टली रूप से आपसे, तो इनडायरेक्टली रूप से पूछा था कि 1 के विपरीत कौन सा होगा,
तो इसमें चेक कीजिए 1 के विपरीत 4 होगा, ठीक है। 1 और 4 ये दोनों एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, ठीक है। यानी 1 के विपरीत 4 हो गया। और उसके बाद देखेंगे तो 5 के विपरीत 3 होगा आपका, ठीक। और इसमें 2 कॉमन है, 2 के विपरीत कौन सा होगा, तो जो नंबर इसमें नहीं है, क्योंकि डाइस में 6 नंबर होते हैं, आपको भी ये बात पता है। तो 1 दिया हुआ है, 4 दिया हुआ है, 3 दिया हुआ है, 5 दिया हुआ है और 2 दिया हुआ है, तो कौन सा नंबर छूट गया है, तो 6 नंबर आपका छूट गया है। तो 6 जो है वो 2 के अपोजिट होगा, अगर इस तरह से पूछेगा। और इसमें कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो कॉमन नंबर है उसी के अपोजिट वो पूछ लेता है, ठीक है। उसके अपोजिट जो पूछेगा मतलब जो कॉमन है वो नंबर जो छूट गया है उसके अपोजिट वो होता है। तो ये हमारा उत्तर प्रदेश पुलिस 2010 में पूछा गया प्रश्न है। तो इस तरह से दोबारा होने वाले एग्जाम में आपको प्रश्न मिल सकते हैं देखने के लिए, तो इसलिए इसको ध्यान से देखिए। इनडायरेक्टली रूप से ये क्वेश्चन में कुछ और पूछा था, ठीक। उसके बाद ये लेफ्ट और राइट की बात किया था। उसके बाद आपका एक के विपरीत अंक पूछा था, तो उसमें क्या होगा, तो हमने आपको बताया कि 1 के विपरीत जो है आपका 4 होगा, ठीक है। और ये दोनों को दोनों सिंपल डाइस है, मानक डाइस अगर दोनों होता तो आपको ये करने की जरूरत ही नहीं पड़ता, ठीक है। उसके बाद क्या है, सीधे हम उसमें ऐसे नंबर जोड़ते हैं कि जिससे 7 आ जाए, वो उसके अपोजिट हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा क्या है और किस एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है।